चार एमती भलसे गुटाई देवे आराम से गरम गरम मांडिया चॉप देखो केते बढ़िया देखा जाउछि। हेलो गाइस, जय जगन्नाथ, गुड मॉर्निंग। स्वागत करुच्ची आपन गोटे नुआ फ्रेश ब्लॉग रे। आशा करुच्ची आपन समस्ते भले थिबे आ मु पूरा मस्त अछि। तो आज होछि शनिवार आबे समय जमा 7:40। मुझे गाधी पाधी रेडी होगी पड़े आसी। फास्ट अफ ऑल जाऊँ मंदिर जीवी। मंदिर आसले मोर बहुत काम अच्छी। तो आज प्रथम मंदिर जीवी आ मंदिर आसे वीडियो कंटिन्यू करुच्ची। A few minutes later. बर्तमान मु मंदिर घर को पलि मत बहुत जोर भोक भी लगे। आ कम कथा जो कहते आपन को कम कौन जो वीडियोटा आगे एडिट होवार बाकी अच्छी। एडिट करी एक्सपोर्ट करी अपलोड करी खाई पी सारे। तो चलो मुझे आपको देखो मामा आज कौन सका बाड़ी तो पूरा खाई पी सारे वीडियो कंटिन्यू कर। आज सकाल जलखिया देखो मो फेवरेट जिनस बढ़ाई गरमा गरम रुटी तो पूरा गरमा गरम चा देखो पूरा गरम अच्छी धुआं बाहरनी पूरा गरम गरम चा। रुटीटा को आप कौन करेंगे ना पूरा एमती मोड़देवे रुटीटा को मैंने एक्चुअली रुटी चा खाइबार पूरा ट्रिक मोड़ले पूरा चा रे बुडेबे बढ़िया से चा रे एमती भलसे बुडे देवे आराम से स्वर्ग शांति तो जन्नत बढ़िया खाଇବା सकाल सकालू या भल खाଇବା मिलबन सत कथा लिटराली। तो चा ठंडा हो तो खाई पी सारे वीडियो कंटिन्यू कर। फाइनाली बर्तमान वीडियो अपलोड सरीगला आज बस पाठ पढ़ी पाठ पढ़िया सहित आप जानते मोर डेली रूटीन कपड़ा पत्र वाशिंग मशीन सफा करी। तो पाठ पढ़ा सरू काम दाम सब सरू वीडियो कंटिन्यू कर। आज दीपर खाइबारे माँ बाड़ी भात ता सहित प्रगति दही कलरा भजा आलू भेंडी भजा आ बैगण भजा देखो केते बढ़िया देखा जाउछि। तास्ट बैगण भेंडी टमाटो सेका आ पांपड़। 2000 years later. बर्तमान समय है संध्या 6:30 आबे जस्ट शोक उठुची कारण दीपर खाइबी कि मस्त निद हो जाता शो पड़ी। खरा भी होता तथापि शो पड़ी जस्ट उठुची। मामा अलरेडी सेपटे संध्या दे सारे ठाकुर पूजा कर सारे। तो मत बहुत जोर भोक भी लगे। तो चलते मुझे आपको देखो संध्या जो स्पेशल खाଇବା अच्छी। तो कौन चलते मुझे आपको देखो सेपटे देखला पर आप जापर। आज संध्या बेल खाइबारे आम आंटी देइथिले पणा देखो केते बढ़िया देखा जाउछि। तो जल्दी जस्ट खाईदेवी खाई सारे वीडियो कंटिन्यू करुच्ची। बर्तमान मुझे खिया पिया सारिकी पलि बर्तमान जब बस पाठ पढ़ी। तो बहुत बहुत धन्यवाद आंटी की एत बढ़िया पणा कर माने एक नंबर टेस्ट आप विश्वास करें बहुत बढ़िया लगे। तो खिया मस्त सैला। तो ये जब बस किस समय पाठ पढ़ी पाठ आज पढ़ी सारा आपण गोटे एक नंबर यूनिक डिश गोटे अच्छी जोटा मामा आज तैयारी करेंगे। तो सहीटा को आपको देखेबी। तो आज बस किस समय पाठ पढ़ी दिए पाठ पढ़ी सारे कथबार्ता हवा। 1 hour later. बर्तमान समय हो गला राति 9टा मामा भी से जो नुआ डिशटा तैयारी करेंगे। नुआ डिशटा कौन आप जो जानी मांडिया मांडिया गोटे जिनस मांडिया रे आज आलू चॉप तैयारी हम माने मांडिया जमी बेसन जमी तैयारी हुए सेमती मांडिया राइस तैयारी हम। तो कौन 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 केमती तैयारी हम आप मामा कले जानीपर। तो चलून जी देखिए मामा कि कौन कर रेसिपीटा निश्चिंत भाव ट्राए करेंगे। मतलब कमेंट सेक्शन लिखिक जन आपको कि कौन लगे। तो चलून जी डेरी करें।
ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ରାତି ଖାଇବାରେ ତିଆରି ହେଇଛି ଗରମା ଗରମ ମାଣ୍ଡିଆ ଚପ୍। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦିନ ଯାକର ସବୁ କାମ ସଇଲା, ଆଉ ପାଠ ପଢ଼ା ବି ସଇଲା, ଖାଇବା ପିଇବା ବି ସଇଲା, ସବୁ କାମ ସରିଗଲା। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦି ଆମେ ଶୋଇପଡ଼ିବୁ, ବହୁତ ହାଲିଆ ଲାଗୁଛି। ସୋ ଆଜିର ବ୍ଲଗ୍ଟା ମୁଁ ଏଠି ଏଣ୍ଡ କରିଦେଉଛି। ଆଶା କରୁଛି ବ୍ଲଗ୍ଟି ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗୁଥିବ। ଯଦି ବ୍ଲଗ୍ଟି ଆପଣଙ୍କୁ ଟିକେ ଭଲ ଲାଗୁଥିଲେ ବ୍ଲଗ୍ଟାକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ, ସାଙ୍ଗସାଥିମାନଙ୍କ ସହ ସେୟାର କରନ୍ତୁ, ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ। ପୁଣି ଦେଖା ହେବ ଆଗାମୀ ଏକ ନ୍ୟୁ ଫ୍ରେଶ୍ ବ୍ଲଗ୍ରେ। ଟିଲ୍ ଦେନ୍ ଟେକ୍ କେୟାର, ବାଏ ବାଏ ଆଣ୍ଡ ଗୁଡ୍ ନାଇଟ୍।